अस्सलामुअलैकुम भाइयों, क्या हाल है। आज हम मौजूद हैं रहमान कैटल फार्म में, सोराब गुड़गांव मंडी में। आइए आपको इनकी कलेक्शन दिखाते हैं। इनके पास हर तरह के बछड़े हैं, छोटे बछड़े और बड़े बछड़े। काफ़ी हैवी भी हैं और नॉर्मल रेंज के लिए भी हैं। ये देखें माशाल्लाह से, गुलाबी नाक में बहुत प्यारा बछड़ा है। सुबह का टाइम हो रहा है अभी, इस वजह से यहाँ पे ज़रा रश नहीं है। माशाल्लाह, ये देखें पूरा गुलाबी बछड़ा है, बहुत प्यारा है। इस तरफ जो है इन्होंने सारे अपनी छोटी कैटेगरी वाले जानवर खड़े करे हैं। बड़े जानवर भी मैं आपको दिखाऊंगा इनके। ये देखिए, ये सारे जानवर जितने भी हैं ये नॉर्मल रेंज के हैं। ये देखें माशाल्लाह, झालर देखें बछड़े का। माशाल्लाह, बहुत प्यारे बछड़े हैं। माशाल्लाह भैया, ब्लैक प्रिंट देखें, मुंह बहुत प्यारा है बछड़े का। माशाल्लाह, ये रहा वो बछड़ा, ये रहा। माशाल्लाह भाई, बहुत प्यारा बछड़ा है ये। ये देखें माशाल्लाह, ये देखिए छोटा बछड़ा है, ये भी गुलाबी बछड़ा है। ये देखें प्रिंट देखें बछड़े का, माशाल्लाह से बहुत प्यारा बछड़ा है। माशाल्लाह, तकरीबन सारी कलेक्शन इनकी बहुत अच्छी है 2020। ये देखें नुखरा बछड़ा है ये इनकी जो है वो बड़ी कलेक्शन है। सारे यहाँ पे हैवी जानवर हैं। इनकी अभी अनलोडिंग भी हो रही है, मैं आपको इनकी अनलोडिंग भी दिखाता हूँ। पहले ये बछड़े दिखा दूँ, ये देखिए। चलें इनकी अनलोडिंग देखते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, हैवी बछड़े हैं, काफ़ी हैवी बछड़े हैं, जिनकी अभी अनलोडिंग आपको दिखा रहा हूँ मैं। ये देखिए वही, माशाल्लाह वही, सुभान अल्लाह, लाल, प्योर लाल बछड़ा। चाल देखें बछड़े की, माशाल्लाह। ये देखें ब्राह्मण बछड़ा है, माशाल्लाह। माशाल्लाह वही, माशाल्लाह, बहुत प्यारा बछड़ा है। ये एक और बछड़ा है, इसी के जैसा है बिल्कुल, जैसा पहले दिखाया था। ये देखिए, ये क्रॉस में ब्रीड है ये वाली। ये भी बहुत हैवी है। तो भाइयों, ये थी इनकी इस साल की कलेक्शन। रात को आप लोग आइए, ये कैटल खुला हुआ होता है यहाँ पे। मैंने सोचा कि सुबह वीडियो बना लूँ ताकि आप लोगों को सुबह सुकून से इनकी कलेक्शन दिखा। सही है, फिर मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।